ढीला छोड़ो, टाइट करो दिक्कत हो जाएगी। हाँ ढीला छोड़ दो बिल्कुल, ढीला छोड़ दो बस। सर ढीला ही छोड़ रखा है। आप छोड़ दो ऐसे गर्दन को, आप छोड़ दो, मैं करूँगा जो अंकल करेंगे, सब करेंगे जो भी करेंगे। ढीला छोड़ो, ढीला छोड़ो, ढीला छोड़ो, ढीला नहीं छोड़ो, ठीक नहीं हो गया ये। मैं जो छोड़ दो ना आप, ढीला नहीं छोड़ के सर कमर सीधी रखो। ये करो, उंगलियां जोड़ जोड़। हाँ ये ना उंगलियां छोड़नी नहीं, पीछे हो जाओ, पीछे पीछे हो जाओ। हाँ उंगलियां नहीं छोड़नी बिल्कुल। ठीक है। हाँ शरीर को ढीला छोड़ दो, ढीला छोड़ दो, पाँव नीचे रहने दो, पाँव नीचे नीचे नीचे। हाँ शरीर बिल्कुल ढीला छोड़ो, ढीला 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 छोड़ो शरीर को। ढीला नहीं छोड़ोगे ठीक नहीं होगा। सर ढीला ही छोड़। नहीं ढीला छोड़ो, छोड़ दो, ढीला छोड़ो। हाँ ढीला छोड़ो, ढीला छोड़ो। ठीक हो? बीपी शुगर तो नहीं है? है सर बीपी है। शुगर शुगर सर बोर्डरलाइन की नाम का पड़ सर। अच्छा और बीपी कितना है? बीपी सर वैसे तो बीच में आ गया था 90, 140, 160 तक गया था, 100, 110 तक का सॉरी बॉटम सो गया, ऊपर में 180 तक चला गया। छोटी सी आंटी है, ढीला छोड़ दो। आया हाँ मुझे बात नहीं बैक बैक करेंगे। सारा जन देखने वाला है, सारा जन देखने वाला है, पापा और कमल जी। जी सर। खुल गया दिमाग? हाय ये लो, होगी ढीली बात? हाँ तेल लग गया ना? ये लो ठीक है। जी सर। इतना योगा में हुआ ना कभी? ठीक कहते योगा करती हैं। घुमाओ इसको, ये लो पीछे चली गई अब, ठीक है इधर घुमाओ, ये लो यहाँ थी आपकी गर्दन, ठीक है। चाहिए देखो हाथ नहीं लगाने दे रहे, अब दर्द है यहाँ पे? सर है इधर तो है थोड़ा। कहाँ पे? यहाँ पे। ये पता है क्यों है? हाँ। जो ये ढीला नहीं छोड़ते, छोड़ो ढीला। लो है दर्द? सर थोड़ा थोड़ा इधर है। कोई बात नहीं, बाद में ठीक करते हैं। खुल गया दिमाग? आंखें खुल गई? सर ये तो मैं इतना थोड़ा बहुत करती हूँ, जब नहीं तो मैं जाम हो जाती पूरी करती। चलो उल्टे ले जाओ, मुंह भी नीचे, मुंह की तरफ। मुंह नीचे, मुंह से इधर? हाँ हाँ। माया थोड़ा आगे ऊपर, थोड़े आगे हो जाओ। हाँ बाजू नीचे कर दो, बाजू नीचे कर दो। बाजू नीचे ढीला छोड़ दो शरीर ने बिल्कुल। हेलो ये लो एक बार अभी इसमें बाल्टी खोल देना। वहाँ पे बैठ जाइए। लेट के उठ के ऐसा होता है।
बिल्कुल ढीला कर दो। ये थोड़ा मसाज वगैरह करा है ना, थोड़ा टाइट हुआ पड़ा है, करवाना होना चाहिए देखो। ठीक है सर सर, ये पहले करवाई थी तो उससे ज्यादा हो गया था। नहीं साइडों में करवानी है इधर। ठीक है सर, मैं समझ गया। स्पाइन नहीं करवानी, ये देखो बिल्कुल टाइट हुई पड़ी है। ठीक है सर। ढीला छोड़ो। ढीला ढीला छोड़ दो। ढीला ढीला, रिलैक्स रिलैक्स। आई मम्मी, दर्द है ना, एक्टिंग कर रहे हो। आ आ डॉक्टर साहब नहीं, टॉलरेबल है वहां तक कोई कुछ नहीं कहना आपने, ठीक है। अनटॉलरेबल हो तो मेरे को बोल देना, अभी तो लगाया भी नहीं हाथ मैंने। मम्मी की याद ज्यादा आती है पापा की? एक नहीं सर, दोनों की आती है। दोनों ही नहीं है। तो क्या हो गया, याद तो याद मम्मी पापा तक चले जाए, वही रहेंगे। सही हैं? आपकी एक 60 है 65 है? एक सर 61 भी सर, 62 63 है सर। 62 3, तो उस पर 59 लिखा हुआ है आपका। वो हाँ 60, वो MRI 61 2 है सर। ये सब अच्छा स्कूल में देखते नहीं थे। दर्द होती है कि नहीं? डॉक्टर साहब बहुत दर्द होती है। मेरे को तो नहीं लग रहा, मेरे को दर्द हो नहीं रही, आपको दर्द हो रही है। जोर मेरा लग रहा, दर्द आपको हो रही है, हैं? हाँ हाँ। माया मोह परम पूले सुतदारा सो प्रीत लगाई। गुरु रामदास राखो शरणाई। गुरु रामदास राखो शरणाई। एक अरदास पाठ कीरत की, एक अरदास पाठ कीरत की। गुरु रामदास राखो शरणाई। हम अब गुण करे एक गुण नाही, अमृत छाड़ बिखै बिख खाई। हम अब गुण करे एक गुण नाही, अमृत छाड़ बिखै बिख खाई। गुरु रामदास राखो शरणाई। एक उत्तम
हाँ? क्या हुआ? आंटी दर्द हो रहा है? दर्द हो रहा है। झूठ बोल रहे हो आप। दर्द तो है नहीं, दर्द तो मैं करते ही नहीं हूँ, हैं? ढीला, शरीर को ढीला छोड़ो, जितना ढीला छोड़ो उतना दर्द भी कम होएगा, ठीक है? हाँ, बिल्कुल ढीला छोड़ो। थोड़ा धीरे धीरे हाँ, धीरे धीरे करो। आप ढीला छोड़ो ना, आप टाइट ढीला ढीला छोड़ो। छोड़ो, ढीला छोड़ो। उतना जल्दी से आज मंडी अंदर आ जाओ, आ जाओ, कोई बात नहीं, आज देखो आ जाओ, ढीला छोड़ो। हाँ कैसा कर रहे हो? आई मम्मी, आई मम्मी, डॉक्टर साहब बहुत बैठ, आ जाओ। ये चीज बहुत बहुत दर्द होती है, बहुत दर्द होती है। दर्द है कि वैसे कर रहे हो? हैं? दर्द है कि वैसे कर रहे हो? हाँ, ऐसे एक्टिंग कर रहे हो। पता है जो एक्टिंग करता है पता लग जाता है। रात को पहले ही बोलती थी ये चीज ये तो आप वैसे बोल रहे थे, अब दर्द थोड़ा हो रही है, मैं तो दर्द करता ही नहीं, वैसे ही मैं शरीफ सा हूँ। चलो मैं ढीला छोड़ू शुरू करो। बेटा मैं क्या करूं? कोई बात नहीं, कुछ ना करो, बस सहन करो। बस सहन करो, इतना सहन नहीं तुम थोड़ा और सही लो। माया ढीला छोड़ दो बस, ढीला। हाँ, करी ना बात कुछ, ढीला छोड़ो। ना बस आप कुछ नहीं करना, मैं अपने आप कर दूंगा जो करना है। आपने बस ढीला छोड़ना बॉडी को। ये गंगा में रखो है, इन्हों का इलाज अहमदाबाद चलता है, डॉक्टर कहते ऑपरेशन। मुझे तो पता ही नहीं थी। ढीला छोड़ो। मैं इतना काम था पूछने वाली काम नहीं था। दादी मिली और जन थे घेरे पे उन्हें तो से ढीला निकल निकल हुई और नाम फिर मैं कुछ जानना लगी थी। चलो तो मेरी बात समझ नहीं लगी। ढीला छोड़ना ठीक, इसी घुटने में दर्द, इसी घुटने में। इसमें ज्यादा है। इसमें भी है। सर एक मिनट, एक मिनट। नस पे नस चढ़ जाती है। बताओ। नस पे नस नस पे नस चढ़ गई है। अच्छा, तरीका पता है आपको? जब भी योगा करती हूँ ना फिर चढ़ जाती है। कोई बात नहीं, ऐसे तो नहीं चढ़ेगी, ढीला छोड़ दो, ढीला छोड़ो। ढीला छोड़ो।
हाँ ढीला छोड़ दो। ये देख रहे हो ना कि टांगे मुड़ी हुई हैं, चाल ऐसे नहीं। अभी देखते हैं क्या होता है। ढीला कराटी ढीला छोड़ दो। ढीला कि ढीला ढीला छोड़। मां बिल्कुल ढीला छोड़ दो। बिल्कुल ही ढीला छोड़। कहाँ दर्द हो रही है? मेरे को सांस आ गया। कुछ ढीले हो गए ना? हाँ शरीर अच्छा हुआ कुछ? मां को इधर मेरी तरफ मुंह कर लो। पंखा चला लूं? नहीं सर। मेरे को गर्मी लग रही है ना। इधर उल्टा हो जाओ। इधर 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 करवट लो मेरी तरफ। करवट करो। ये बंदा बाहर निकल। ढीला छोड़ो, ढीला छोड़ो, ढीला टाइट करोगे तो दिक्कत हो जाएगी। मां ढीला छोड़ो बिल्कुल। ढीला छोड़ो, देखो बजने लग गया ना। ढीला छोड़ो, ढीला छोड़ोगे तो और बजेगा। आई मम्मी ठीक होगी। आई मम्मी पर नहीं करना। एक मिनट लेट लेट करो लेट करो लेट करो लेट करो। टावल उठा के रखो वो पड़ा चेयर पे। ढीला करना है? छोड़ दो ढीला, बिल्कुल ढीला छोड़ दो छोड़ दो, कोई बात कुछ नहीं होता इसको। घूम लो इधर, मेरी तरफ मुंह कर लो। करो करो करो, घूम लो घूम लो। बस कंधा बाहर रहना। हाँ वेरी गुड। आंटी ठीक तो ना जाती है। सब ठीक तो सारे मिल सकते हैं। सर 20 साल से तो खा रही हूँ। 20 साल से सिर्फ ढीला छोड़ दो। सर यूट्रस का ऑपरेशन करवाया। ढीला छोड़ दो बस। मां आलू मेरे को ढीला छोड़ो, ढीला छोड़ दो। चलो ठीक है, इतना ही होता है। ठीक होगी टांगे? हाँ ठीक है। सीधे रहो, इधर हो जाओ, मेरी साइड में जाओ थोड़ा सा। ढीला छोड़ो। सर आप मोबाइल रख दो, इधर आओ दोनों। ठीक है आ जाओ। सर पैर हाथ के ऐसे अच्छा 2 मिनट कर लो अभी घुटना कर दो उधर। हाँ ढीला कैसे रख लो आप कोई बात। अब बताओ, ये देखो घुटना मुड़ गया कितना। देख रहे हो, पहले मोड़ नहीं रहे थे आप। लो आई मम्मी घुटना मुड़ गया। ढीला करो इसको। मां बिल्कुल ढीला छोड़ो। ढीला करो। ये देखो बॉडी डांस बॉडी डांस बॉडी डांस बॉडी डांस। अब ये बताओ मेरे को घुटने में कहाँ दर्द है? दर्द है ना? है। अभी तो नहीं है पर ये देखो सर, ये हाथ बढ़ रहा है पूरा बीच में। ठीक है ओके। ढीला छोड़ दो, बिल्कुल ढीला छोड़ो, बिल्कुल ढीला। हाँ ये गोटे भी ठीक कर देंगे। ढीला छोड़ो। आई मम्मी। सर नहीं हो रहा तो मैं खा कर रही हूँ, पहले हो रहा था उस पे।
बड़ा जोर लग रहा है, जो आप जंप लग रहा है ना अपने शरीर का, आप टाइट करो इस वजह से लूज हो गया। ये देखो मुड़ गया पूरा, हाँ, मुड़ गया। हाँ। कहाँ पे दर्द है ना, ढीला छोड़ दो, ढीला नहीं हो गया उतना है, दर्द है इसमें, सर थोड़ा थोड़ा तो है ही है। कहाँ पे हो रहा है ये बता। बताओ ना आप क्या हो गया। ये चीज हो रहा घुटना, घुटना बोल रहे हैं। घुटना तो मैं पहले कह रही थी सर, थोड़ा कम बहुत ये दर्द नहीं जाता अभी, ये चीज हो रही है। ये अभी नहीं जाता, वो भी करेंगे सर। जितना ठीक हो जाए उतना कर दूंगा, ठीक है ना। जी सर, अब ये दर्द बताओ यहाँ है, थोड़ा बस थोड़ा थोड़ा कहाँ? ऊपर यहाँ पे ढीला छोड़ दो। लो, ठीक है, ठीक है।